The future is electric now, so say no to fuel and yes to batteries. बच्चे बड़े बूढ़े सभी के लिए अब नेक्स्ट जेन ईवी मोटर्स ला चुका है जीलियो की इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स। पंजाब के अमृतसर में इंडियन आर्मी एक्शन में आते हुए इंडियन आर्मी ने जो है फ्लड से मुतासिर लोगों को जो कि बारिश में फंसे हुए थे यानी पानी में फंसे हुए थे वहीं पर जो है अमृतसर पंजाब में अपना एडवांस ATOR N1200 जिसका शॉर्ट फॉर्म ATV है उसकी मदद से लोगों को जो है पानी में से निकाला, उनकी जान बचाई है। ये एक ऐसी नई टेक्नोलॉजी की गाड़ी है जो यानी पानी के ऊपर ये गाड़ी चलती है और ये पानी में ज्यादा नहीं डूबती है। उसकी मदद से कई लोगों की जान बचाई गई है। वो नज़ारे आप देखिए अमृतसर से। और हाँ, no need of license and RC to ride this. Specially designed for students. Just charge and rush to your school and colleges. लड़कियों और सीनियर सिटीजन्स के लिए ये बाइक्स इजी टू यूज है। 12+ मॉडल स्टार्टिंग एट जस्ट 37,000 रुपीज। और हाँ, सर्विस की टेंशन को भूल जाइए क्योंकि 2 साल की वारंटी आपको मिलेगी नेक्स्ट जेन ईवी मोटर्स बाय माजिद एंड ब्रदर्स पर। Unique, stylish and affordable at same time. Specially designed for students, ladies and senior citizens too. Contact करिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर and must visit our showroom Next Gen EV Motors at बहादुरपुरा किशन बाग रोड, हैदराबाद।